फ्रेंड्स, मालवा रेसिपीज में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कुछ नए तरीके से भिंडी, जो कि बहुत ही अच्छा तरीका है और बहुत ही आसान तरीका, बहुत ही टेस्टी भिंडी बनती है। तो मैं बेसन और भिंडी बताने जा रही हूँ, जो सबसे आसान और सबसे इजी तरीका बताने जा रही हूँ और बहुत टेस्टी लगती है। तो उसके लिए आइए मैं सामग्री बता देती हूँ। फ्रेंड्स, रेसिपीज बताने से पहले आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने हमारा मालवा रेसिपी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिए गए राइट बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले और पास में दी गई बेल आइकन को भी क्लिक कर ले, ताकि आपको हमारी आने वाली हर रेसिपी की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। सामग्री में मैंने लिया हुआ है 1 पाव भिंडी है, आप देख सकते हैं। और जो भिंडी है इसे इस तरीके से काटना है। ये देखिए, एक में से मैंने 4 भाग किए थे, फिर इसके पीसेस काटे हुए हैं, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम भिंडी काटेंगे तो इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। अगर इस प्रोसेस में बनाएंगे तो इसी तरीके से हमें भिंडी को काटना है। मैंने 1 पाव भिंडी है, धो के इसको काट के रखा हुआ है। और मैंने 1 कटोरी बेसन लिया हुआ है, आधी कटोरी तेल लिया है, आप देख सकते हैं। मैंने आधी राई है, अदरक लहसुन मैंने दोनों मिक्स करके 1 चम्मच लिया हुआ है। 1 चम्मच मैंने नमक लिया है, आधी चम्मच हल्दी है, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधी चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है और आधी चम्मच मैंने आमचूर पाउडर लिया हुआ है, जिससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस को ऑन कर देते हैं और हमारा तेल को डाल देते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें जो सरसों है और ये जो हमारा जीरा है, इसको सबसे पहले डाल देते हैं। और अब हमारा जो अदरक लहसुन है, इनको भी हम ऐड कर देते हैं। हम इसमें कोई भी चीज पहले से नहीं डालेंगे। अगर हमने मिर्च डाल दी, हल्दी डाल दी तो ये सब जल जाएगी। तो मैं सबसे पहले भिंडी ही इसमें डालूंगी। कई बार क्या होता है, बहुत सारे लोग इसमें पहले से ऐड कर देते हैं, तो वो सब सामान जो होता है जल जाता है। तो अब हमारे ये जो लहसुन है ये ब्राउन हो चुकी है। अब हम ये जो भिंडी है इन्हें पहले सबसे पहले डालेंगे। हम भिंडी को थोड़ी देर के लिए पकने देंगे, उसके बाद सारी चीजों को ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया कि कुछ देर तक मैं इसे पकाऊंगी, उसके बाद सारी चीजें ऐड करूंगी। मैंने इसे 5 मिनट तक पकाया है और अब मैं ये जो सारी चीजें हैं इसमें ऐड कर देती हूँ। पहले से अगर हम डालते तो ये सारी चीजें हमारी जल जाती, तो मैंने एक साथ ही पूरी चीजें इसमें ऐड कर रही हूँ। और जो हमारा बेसन है इसको भी हम अभी डालेंगे। फ्रेंड्स, मैंने इससे पहले भी आपको भिंडी रेसिपी बताई है। कुरकुरी भिंडी है, वो भी बहुत लोगों को पसंद आई है। और आप देख सकते हैं, एक रेस्टोरेंट स्टाइल में भी प्याज और भिंडी की सब्जी है, वो भी बहुत लोगों को पसंद आई है। और काफ़ी लोगों ने कमेंट्स की है कि आप बेसन वाली भिंडी बताइए। मैंने सोचा आज बता देती हूँ सभी लोगों को बेसन वाली भिंडी। तो आप देख सकते हैं ये भी काफ़ी अच्छी दिख रही है। आप देख सकते हैं ऊपर कार्ड में दिए हैं, आप मेरी दोनों भिंडी रेसिपी देख सकते हैं। बेसन हमें पहले से ऐड नहीं करना है। सबसे इम्पोर्टेंट इसमें ये है, अगर पहले से करेंगे तो बेसन जल जाएगा और भिंडी पकेगी नहीं अच्छे से। इसीलिए पहले 5 मिनट तक भिंडी को पहले पका ले, फिर उसके बाद में बेसन आप डालें। क्योंकि जब वो भिंडी थोड़ा पकेगी ना, तब ये जो है बेसन इसके अंदर चिपकने लगेगा और ये भिंडी और बेसन दोनों अच्छे से पक जाएंगे। और ये हमने सारे मसाले इसमें ऐड कर दिए हैं। अब हम इन्हें और पकाएंगे। 5 मिनट तक हम इसे पकने देते हैं और फिर हम इसे चेक करेंगे ये किस तरह से पकी हुई है, तो हम इसे छोड़ देते हैं। अब हमने अच्छे से इसको मिला दिया है, इसे छोड़ देते हैं 5 मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स, ये हमारी भिंडी आप देख सकते हैं 5 से 7 मिनट तक मैंने इसे पकाया है। आप देख सकते हैं ये इसका कलर जो है काफ़ी ब्राउन हो चुका है, ये देखिए। और ये कढ़ाई से छूटने लग गया है। जो हमारा बेसन है इसका भी काफ़ी अच्छा कलर हो चुका है, ये पूरी ब्राउन हो चुकी है। अब हम इन्हें गैस को बंद कर देते हैं। गैस को बंद करके हम ठंडा होने का इंतजार करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी ये जो भिंडी है, बेसन वाली भिंडी रेसिपी है, ये बन के रेडी हो चुकी है। बहुत ही अच्छी दिख रही है, आप देख सकते हैं। खाने में भी इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। फ्रेंड्स, मैंने आपको बता दूं कि मैंने ना इसे धनिया पत्ती का यूज़ किया है, ना किसी टमाटर का यूज़ किया।
किसी चीज़ का यूज़ नहीं किया है, तब भी से ये बहुत ही अच्छी दिख रही है और टेस्टी भी बनी है। और ये बच्चे बड़े हर किसी को पसंद आती है और हर समय हम इसे बना सकते हैं। जब हमारा अच्छा खाने का मन किया तब ये हम भिंडी और बेसन की सब्जी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको कैसी लगी जरूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी लगी है ये रेसिपी, और शेयर कर दें ताकि आपके और भी रिलेशन वालों को पता चल जाए कि किस किस तरह की सब्जियां बनती है। शेयर करें और लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना मेन नहीं है फ्रेंड्स, आपको बेल भी दबाना है। अगर आप बेल नहीं दबाएंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि आपको कौन सी रेसिपी बनी है और अब कब आपको ये कुछ पता नहीं चलेगा। इसलिए आपको सबसे इम्पोर्टेंट है कि सब्सक्राइब कर लें और बेल दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ। हैप्पी कुकिंग।